ये 5 रुपए का कप सिरप का पाउच। अगर आप खांसी से परेशान हैं और आपने कई सारी एलोपैथिक मेडिसिन यूज की हैं तो आप इसको एक बार ट्राई जरूर कर सकते हैं। ये झंडू कप सिरप के पाउच, एक पाउच 8 ml का होता है जिसकी एमआरपी है 5 रुपए। इसके अंदर 16 तरह के आयुर्वेदिक हर्ब्स इंग्रेडिएंट्स हैं, जिसके अंदर लौंग, जिंजर, तुलसी, काफी सारी चीजें मौजूद हैं जो कि आपको ये सिरप इजीली मार्केट में अवेलेबल है। आपको 1 से 2 पाउच दिन में 2 बार लेना होता है। इसका लेने का तरीका है गुनगुने पानी से या सादा एक ही पाउच आप ले सकते हैं। यह पाउच देवा मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल होता है और साथ ही साथ आपको इस पाउच में जो इंग्रेडिएंट मिलते हैं वो आपको काफी अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं। काफी अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसको यूज कर सकते हैं खांसी के लिए।